जिंदगी में जब भी कोई शख्स माफी मांगता है ना, पहले वो हार तस्लीम करता है। अपने जमीर की हार, अपनी अना की हार, अपनी हार। और वो माफी आपसे मांगते हुए अपने रब को खुश कर रहा होता है। जब इंसान अपनी गलती मान के किसी से माजरत करता है तो रब खुश होता है। जब कोई रब को खुश कर रहा होता है, उसके रास्ते में नहीं आते। रब ना खुश हो जाए ना, क्या हुआ? तो आपके पास कुछ नहीं बचता। दिल बड़ा कीजिए। कोई अपनी गलती मान रहा है तो माफ कीजिए। क्या हुआ?